हेलो फ्रेंड्स, डीके इलेक्ट्रॉनिक एंड इलेक्ट्रिकल में आप सभी का स्वागत है। आज ये हमारे पास एक फिलिप्स का होम थिएटर आया है जो कि ब्लूटूथ तो इज़ ओके है पर साउंड प्रॉब्लम है। बीटी कनेक्ट इज़ ओके बट साउंड प्रॉब्लम। और ये हमने इसको कनेक्ट भी कर रखा है। आइए चल रहे हो हम इसे खोल के चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है इसके अंदर। और ये स्पीकर हमने ओपन किया और अब हम इसमें देखते हैं। पहले तो फिज़िकली चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है। देखिए फ्रेंड्स, वो जो आईसी है आईसी ये ब्लास्ट है, फटी हुई है आईसी। तो हम इस आईसी को चेंज करेंगे और फिर उसके बाद इसे चलाते हैं।